दोस्तों, बाज़ औक़ात जानवरों को खांसी हो जाती है और ये बार बार खांसना शुरू कर देते हैं। इस वीडियो में हम आपको खांसी का देसी नुस्खा बताएंगे। जो दोस्त नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, जब आपके भेड़ बकरियों को खांसी हो तो आपने उसका इस तरह इलाज करना है। आपने कलमी शोरा 30 ग्राम लेना है, नुशादर 30 ग्राम लेना है और एक दवाई आती है बेलाडोना, एक्सट्रैक्ट बेलाडोना। ये होम्योपैथिक की दवाई है। आपने ये 5 ग्राम लेनी है और 125 ग्राम आपने मिलट्ठी लेनी है। ये मिलट्ठी हम घर में भी इस्तेमाल करते रहते हैं। और अलसी के बीज आपने 125 ग्राम लेने हैं। अलसी के बीजों को आपको कूटना पड़ेगा। कूटने के बाद आपने इन सब चीज़ों को मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद आप इसमें शीरा राब भी मिला दें। थोड़ा सा शीरा राब मिलाएंगे तो ये बेहतरीन बन जाएगा। अब आपने ये महलूल एक शीशे की बोतल लेके उसमें डाल देना है। ये एक चटनी नुमा बन जाएगा और ये चटनी आपने अपने जानवर को सुबह और शाम को खिलानी है। ये चटनी तकरीबन 20 ग्राम आपने खिलानी है एक वक्त में। दोस्तों, इस वीडियो में हमने आपको भेड़ बकरियों की खांसी का देसी इलाज बताया। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। शुक्रिया। Somewhere inside haunting, like a drug I keep on wanting.